नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर गौरव। आज मैं टेरिफाइलिन टी सिरप के बारे में आपको बताऊंगा। यह सिरप सांस लेने में तकलीफ और छाती में जकड़न को कम करता है। ऐसी स्थिति जहां बलगम गाढ़ा हो जाता है और उसे बाहर निकालने में कठिनाई होती है। अक्सर जब फेफड़ों पर बलगम जम जाता है तो सांस लेने पर कठिनाई होती है। यह बलगम को पतला कर बाहर निकाल देता है। ये संयोजन सिरप या टेबलेट के रूप में मेडिकल पर उपलब्ध है। आप इस टेरिफाइलिन की टेबलेट भी ले सकते हैं और सिरप भी ले सकते हैं। ये काफ़ी बेस्ट सिरप है बलगम वाली खांसी के लिए। अब हम करें इसकी एमआरपी की। इसकी एमआरपी दोस्तों 142 रुपये एमआरपी है। ये डिस्काउंट पर 90 रुपये का मिल जाता है। और इसकी कंपनी हो जेडस फार्मा काफ़ी बेहतरीन कंपनी है। और ये 100 ml का आता है, 100 ml। अब मैं इसके अंदर से पैकिंग दिखा दूँ आपको। ये इसकी पैकिंग है। अगर 1 साल से 5 साल का बच्चा है तो 2.5 ml देनी है। अगर 5 साल से 15 साल का बच्चा है तो 5 ml देनी है। अगर 15 साल से 80 साल लोग है तो 10 ml देनी है। ये काफ़ी बेस्ट रिजल्ट सिरप है दोस्तों इसका। और काफ़ी अनुभव के बाद हमने इसकी वीडियो बनाई है।